الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما بعثت معلما او كما قال عليه الصلاه والسلام وصدق رسوله النبي الامي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم حضرات علماء بزرگوں دینی بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے اور مبعوث کیے جانے سے پہلے عرب کا حال انتہائی طور پر خراب تھا. جتنی برائیاں تھیں جتنی خرابیاں ہو سکتی تھیں وہ تمام کے تمام اس سوسائٹی اور معاشرے کے اندر پائی جا رہی تھی. قتل و غارت گری کرنا ایک عام مزاج تھا. چلتے آدمی کو قتل کر دیتے تھے اور اس کو گناہ بھی نہیں سمجھتے تھے. چھوٹی سی بات پر ان کے یہاں سو سو سال تک جنگیں چلتی تھیں. شراب ان کی گٹھی میں پڑی ہوئی تھی. جوا عام طور پر کھیلا جا رہا تھا. زنا اور بدکاریاں عام تھیں. لڑکیوں کا پیدا ہونا عیب سمجھا جاتا تھا اور پیدا ہوتے ہی باپ اپنے ہاتھ سے اپنی بیٹی کو زندہ دفنا دیتا تھا. عورت کو وہ لوگ جوتیوں کی طرح استعمال کرتے تھے اور اسے انسان سمجھنے کے لیے بھی تیار نہیں تھے. اتنا خرابیوں سے بھرا ہوا اور اتنا برا معاشرہ تھا
कि एक अंग्रेज राइटर ने लिखा कि इस जमाने को डार्क एज कहना चाहिए। डार्क एज का मतलब अंधेरों का जमाना, जुल्मतों का जमाना, नफरतों का जमाना, बुराइयों का जमाना, खराबियों का जमाना। अल्लाह ने बड़ा करम फरमाया, इतने खतरनाक और इतने बुरे लोगों के बीच में ताजदार मदीना जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर मबऊस फरमाया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के जरिए यह जमाना जो बदतरीन जमाना था वो बेहतरीन जमाने में बदल गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मेरे आने के बाद जो इल्मी इंकलाब आया उसने बदतरीन लोगों को दुनिया का नमूने का और बेहतरीन इंसान बनाया, बल्कि सरकार की बरकत से ये उम्मत को भी उम्मतों में बेहतरीन उम्मत करार दिया। यह हदीस हजरत इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ने नकल फरमाई है, खैरुल कुरून करनी सुम्मल्लज़ीन यलूनहुम। मेरा जमाना जमानों में बेहतरीन जमाना है, उसके बाद आने वाला जमाना भी बेहतरीन जमाना है, उसके बाद आने वाला ताबेईन का जमाना भी बेहतरीन जमाना है। बेहतरीन का मतलब यह है कि बुराइयां इसमें मग़लूब हो गई और भलाइयां और नेकियां और इल्म जो है जहालत की जगह खाली पा गया। एक सवाल पैदा होता है, जब समाज में और माशरे में इतनी बड़ी बड़ी बुराइयां थी तो गारे हिरा में सबसे पहले सरकार पर जो वही आई, ये बात याद रखिए कि वही की इब्तिदा सच्चे ख्वाबों से होती है, नबूवत की इब्तिदा सच्चे ख्वाबों से होती है। हुजूर को 6 महीने तक लगातार सच्चे ख्वाब आए, बाद में भी सच्चे ख्वाब हमेशा आए, नबी का ख्वाब वही होता है, लेकिन आगाज वही से पहले जो ख्वाब आते थे वो रात को देखते थे और सुबह में उसकी तारीफ और ताबीर बिल्कुल सामने आ जाती। तो पहली वही तो ये आनी चाहिए कि भाई जुल्म और सितम को खत्म करो, मार धाड़ बंद करो, शराब पीना बंद करो, जुआ खेलना बंद करो, बदकारियां और जिनाकारियां जो किसी जमाने में किसी उम्मत के यहां किसी नबी के यहां नाजायज रही हैं उसे बिल्कुली या रिस्ट्रिक्टेड कर दिया जाए। लेकिन जब वही आई और पहली वही आई तो उसने कुछ नहीं कहा गया, नहीं कहा कि कत्लो गारत गरी बंद करो, नहीं कहा कि बुत परस्ती बंद करो,
نہیں یوں کہا کہ زنا چھوڑو، نہیں یوں کہا کہ خیانت ختم کرو، بلکہ پہلی وحی نے آ کر دنیا کو چونکا دیا، بلکہ دنیا کو جو اندھیروں میں تبدیل ہو گئی تھی ایک چراغ دکھایا. وہ چراغ کیا تھا؟ چراغ علم تھا. فرمائے اقرأ باسم ربک الذی خلق، پہلی وحی آئی پڑھنے کے بارے میں، پڑھو. اب کیا پڑھنا ہے یہ نہیں بتایا کہ کیا پڑھو. علماء نے لکھا کہ وہ علم جس سے انسانیت کو فائدہ پہنچے وہ سب علم پڑھو، چاہے وہ دنیا کا ہو دین کا ہو. جو تمہیں انسان بنائے، تمہیں مانوتا سکھائے، اخلاق سکھائے، تمہاری تربیت کرے، تمہیں اچھا انسان بنائے، وہ علم حاصل کرو. علم سے انسان انسان بنتا. ظاہری بات کہ یہ جتنے مصائب اور جتنی خرابیاں اور جتنی برائیاں ہیں، ان تمام برائیوں کو ختم کرنے کا ایک ہی وسیلہ ہے، اور سماج اور سوسائٹی کو عمدہ بنانے کا ایک ہی طریقہ، اور وہ طریقہ ہے ٹو گین دی نالج، ٹو ایکوائر دی ایجوکیشن. علم حاصل کرو. جیسے اندھیرا ہوتا ہے اور ایک چراغ جلاتے ہیں تو چاروں طرف روشنی ہو جاتی ہے، وہاں جہالت اور ظلم اور بربریت اور بہیمیت اور حیوانیت کا ننگا ناچ ہو رہا تھا، تو آ کر قرآن کریم نے تعلیم دی کہ علم کا چراغ جلاؤ تو ظلم ختم ہوگا، زنا ختم ہوگا، برائیاں ختم ہوگی، تمہارے اندر اچھائیاں پیدا ہو جائیں. لیکن یہ علم دینے والے ہیں کون؟ علم کا اصل خزینہ اللہ کے پاس ہے. ایک جگہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمَكُمُ اللَّهَ، اللہ سے ڈرو اور اللہ ہی تمہیں علم عطا فرمائیں گے. اصل میں علم کے عطا کرنے والے اور علم کا خزانہ کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس. کون سا علم جو انسان کو انسان بنائے، اخلاق سکھائے، تربیت دے؟ عام طور پر ایسا مانا جاتا ہے کہ بھئی علماء اور مولوی لوگ جو ہیں وہ دنیا کی تعلیم کو اہمیت نہیں دیتے اور لوگوں کو پڑھنے نہیں دیتے، حالانکہ آج تک ہم نے کسی عالم کا ایسا بیان نہیں سنا جس میں اس نے یوں کہا ہو کہ آپ دنیا کا ایجوکیشن نہیں حاصل کر سکتے، دنیا کی تعلیم جو ہے وہ نہیں حاصل کر سکتے. یہ کوئی عالم نہیں کہتا، بلکہ سب یہ کہتے ہیں کہ وہ علم جو انسانیت کے لیے مفید ہو، چاہے پھر وہ جغرافی ہو، چاہے پھر وہ ہسٹری ہو، چاہے پھر وہ میتھمیٹکس ہو، چاہے پھر وہ الجبرا ہو، چاہے تو پھر وہ اکنامکس ہو، یہ پڑھیے آپ. لیکن پڑھ کر انسان بننا ہے، اپنے اندر اخلاق عالیہ اور عمدہ صفات علم کے ذریعے سے پیدا کرنی ہے. صحابہ کرام کا پہلے عالم یہ تھا کہ لوگوں کا مال کھا جایا کرتے تھے. علم دین آیا تو لوگوں پر خرچ کرنا سیکھے، لوگوں کو دینے کا مزاج بننے لگا، خیانت کرنے والے دنیا کے بہترین امانت دار بن گئے. اور ان کا عالم یہ تھا کہ زنا کی بات تو بہت دور کی ہے، کسی غیر محرم پر نظر ڈالنا بھی وہ اپنے لیے ناجائز سمجھتے.
मोहम्मद इब्न कासिम जब हिंदुस्तान आए और उन्होंने इलाके को आजाद कराया तो मुसलमान फौजी लेकर आए, यह हज्जाज इब्न यूसुफ का जमाना है, सिंध की तरफ उन्होंने हमला किया था। यह मुसलमानों के कदम हिंदुस्तान के अंदर आ गए। 1400 साल पहले हिंदुस्तान में मुसलमानों के कदम आए। अब अपने साथ जो लश्करी और जो फौजी लेकर आए थे वो अपनी निगाहों को नीचा रखते थे और उनको मोहम्मद इब्न कासिम ने कुछ सबक नहीं दिए थे बल्कि खाली एक बात कुरान करीम की उनको सिखाई। जिंदगी में अगर कुरान करीम जैसी जिंदा किताब आ जाए तो कौमें जिंदा हो जाएंगी। आज हमारे ऊपर जो मुर्दनी छाई हुई है, हम मुर्दा जिंदा होकर मुर्दा लाशों में तब्दील हो गए हैं, उसकी एक वजह यह है कि हमारी जिंदगी में कुरान की तालीमात नहीं। इस वक्त दुनिया को और खास तौर से मुसलमानों को चार या पांच चीजों की जरूरत है। सबसे पहले तो ईमान। ईमान के बगैर तो जाहिरी बात है कि ना आदमी संवरता है ना बनता है, क्योंकि ईमान अल्लाह से कवी ताल्लुक का नाम है। जब तक इंसान का ताल्लुक इंसान के पैदा करने वाले से ना हो जाए और आदमी अपने पैदा करने वाले को नहीं पहचाने तो फिर उसके अहकाम कैसे पहचानेगा और अमल कैसे करेगा और अच्छा कैसे बनेगा। इसलिए कहा कि पहले तो अल्लाह को पहचानो। कलमा पढ़वाया गया, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफा पर चढ़कर जो है ऐलान फरमाया। क्या कहा? या अय्युहन नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहो। ये ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसके अंदर पूरा दीन समाया हुआ है। इल्म दीन पूरा जो है उसका निचोड़ इस कलमे के अंदर है। बहिश्ती जेवर में जो हर घर में होनी चाहिए, गुजराती में भी मिलती है, उर्दू में भी मिलती है, हिंदी में भी मिलती है, और हर मां बहन को बहिश्ती जेवर रोजाना पढ़ना चाहिए। मेरी वालिदा शादी शुदा होने के बावजूद मेरे वालिद साहब के पास बहिश्ती जेवर रोजाना पढ़ती थी और वहीं से उन्होंने इल्म हासिल किया और दीन की फिक्रें और तड़प ये सब उनके अंदर आया। रोजाना मश्क करती थी, उर्दू भी सीखती थी। उर्दू हमारी मजहबी जबान है। इस वक्त मुसलमानों का लिटरेचर सबसे ज्यादा अरबी में है, उसके बाद फारसी में है, उसके बाद तीसरे नंबर पर मजहबी जबान हमारी उर्दू है। लिहाजा हमें अपनी औलाद को जहां गुजराती पढ़ाना है, हिंदी पढ़ाना है, अंग्रेजी पढ़ाना है, और ये पढ़ाना और जबानों की तालीम देना मना नहीं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैद इब्ने साबित रजी अल्लाह ताला हो को जो कातिबे वही भी रहे हैं और नाकिले वही भी रहे हैं, उनको सुरियानी और इब्रानी जबान सीखने के लिए हुक्म फरमाया कि ये जबान को सीखो। जबाने अल्लाह की निशानियों में से निशानी है। वख्तिलाफ अलसिनतिकुम वअल्वानिकुम। गज़वे बद्र के मौके पर जो इस्लाम और कुफ्र के दरमियान पहला और फैसला कुन मारका और जंग है, जिसमें 313 निहत थे, उनके पास साजो सामान की कमी
لیکن قوت ایمان بہت مضبوط ہے. آج اگرچہ تعداد میں ہم کم ہیں لیکن اگر ہماری قوت ایمانیہ اور ہمارا عقیدہ مضبوط ہو جائے تو ہم باطل سے ٹکرا سکتے ہیں اور اچھی طرح مقابلہ کر سکتے ہیں اور لوہا لے سکتے ہیں. مکہ مکرمہ میں چند انگلیوں پر گنے چنے مسلمان تھے لیکن یہ مسلمان چاروں طرف سے جو ظلم و ستم کی بارش ان پر ہو رہی تھی اس بارش کے اندر ٹکے ہوئے تھے اور حالات اور مار کھانے کے بعد ان کا ایمان پکا ہوتا جاتا تھا, کمزور ہونے کے بجائے وہ جمتے جا رہے تھے. تاریخ میں لکھا ہے کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ایک ایسے شخص ہیں جنہوں نے زمانے جاہلیت یعنی حضور کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے جو زمانہ گزرا اس میں بھی کبھی انہوں نے بت پرستی نہیں کی, شرک نہیں کیا, غیر اللہ کی اور پتھروں کی پوجا نہیں. وہ کہتے تھے میری سمجھ میں نہیں آتا کہ خود اپنے ہاتھ سے بنانا اور پھر اس کے سامنے سجدہ ریز ہونا, یہ بات سمجھ میں نہیں آتا. اس بنا پر انہوں نے کبھی بت کے سامنے دنڈوت نہیں کیا اور کبھی کسی پتھر کی مورت کی پوجا نہیں کی. وہ حقیقت کی تلاش میں تھے. کچھ لوگ ایسے تھے جو حقیقت کی تلاش میں تھے, جن میں سے جعفر ابن ابی طالب. حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ حضرت جعفر ابن ابی طالب کی چار چیزیں اللہ تعالی کو بہت پسند ہیں. وہ کون سی چار چیزیں ہیں جو اللہ کو پسند ہے؟ تو جعفر ابن ابی طالب کو بلایا گیا, انہوں نے آ کے کہا ایک تو مجھے شرک انتہائی طور پر ناپسند ہے اور ایک اللہ کی عبادت مجھے پسند ہے, یہ عمل اللہ کو پسند ہے. فرمایا زمانے جاہلیت میں جب شرابیں عام تھیں, عام طور پر شراب پی جاتی تھی محفلوں میں اور مجلسوں کے اندر, جیسے ہمارے یہاں شادیوں میں شربت پیے جاتے ہیں اس طرح ان کے یہاں شادیوں میں شراب پلائی جاتی, ایک عام مزاج ان کا بنا ہوا تھا شراب پینے کا کہ پیتے رہتے تھے شراب, اور شراب کو پینا وہ ان کا ایک فیشن بن گیا تھا. آج کا یہ دور ایسا ہے, دہلی کی سیون سٹار ہوٹل کے اندر رات کو گراؤنڈ میں محفل جمی ہوئی تھی, بڑے بڑے نبیرے آئے ہوئے تھے اور بیچ میں ایک بوتل رکھی ہوئی تھی. یہ بوتل کی قیمت جو شراب کی بوتل تھی 10 لاکھ روپے تھی, اور یہ رات سجائی گئی تھی. یہ ملک کے مالدار نوجوانوں کے بیٹے چند چسکیاں وہ شراب کی لینے والے تھے, اس کے لیے 10 لاکھ روپیہ ایک شراب کی بوتل کے اوپر خرچ کیا گیا. آج بھی جبکہ اپنے آپ کو ایجوکیٹڈ کہتے ہیں ہم لوگ, اس زمانے میں ہمارا شراب پینے کا عالم یہ ہے. جب کھلاڑی جیتتے ہیں تو دنیا کا ایک مشہور شراب ہے شیمپین, اس کی بوٹلیں توڑی جاتی ہیں اور اسے اچھالا جاتا ہے اور اسے لوگوں پر ڈالا جاتا ہے جو ناپاک ہے. تو شراب اگر اس زمانے میں فیشن تھا تو آج بھی فیشن ہے. وہ زمانہ بے پڑھے لکھوں کا تھا اور یہ پڑھے لکھے جاہلوں کا زمانہ ہے. اگر لڑکیوں کو وہ لوگ زندہ درگور کرتے تھے اور اپنی ناک کٹنا سمجھتے تھے تو آج بھی جو ہے یہ چیز وہی حیثیت سے دنیا کے اندر جاری ہے. اس لیے سونوگرافی کرنے کو حاملہ عورت کی منع کیا گیا اور اسے جرم قرار دیا گیا کہ کوئی بھی گائنیک جو ہے کسی عورت کو یہ نہ بتائے کہ اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے, کیونکہ لڑکی ہوگی تو وہ اس کو نکلوا کر ابورشن کرائے گا. اور اس کا نام رکھا ہے استری بھرون ہتیا, جو
जो बिल्कुल मना है। अब जाकर के इनको ये समझ में आई, ये पढ़े लिखे लोगों की जहालत का दौर है, वो तो नहीं जानते थे और जाहिल थे, और ये पढ़ लिख कर जाहिल है। अगर वो लोग कत्लो गारत गरी करते थे और बुराइयां करते थे तो क्या फर्क पड़ता है? अखबार उठाकर आप देखेंगे तो पहले सफे पर आपको कत्ल मिलेगा, आखिरी सफे पर कत्ल मिलेगा। 10 साल की नहीं, 5 साल की नहीं, 3 साल की लड़की से जिना का इर्तिकाब करने वाले हैवान नजर आए। जब इस्लाम आएगा, जब दीन आएगा, जब इल्म आएगा, तो इल्म तो उसको कहते हैं कि बुराई को इंसान बुराई समझने वाला बन जाए, खराबी को खराबी समझने वाला बन जाए, और अपने अंदर अखलाकियात को लेकर है। एक देखो बात समझो, एक है अखलाक का जिंदगियों में आना और एक है अखलाक का पढ़ना। एक मर्तबा बू अली सीना के बारे में किसी बुजुर्ग ने कहा कि बू अली अखलाक न दारत। बू अली बहुत बड़ा फलसफी और हकीम गुजरा है, लिखा के बू अली अखलाक न दारत। उलमा फायदा उठाएंगे। तो जब बू अली सीना ने सुना कि मुझे यूं कहा है कि बू अली अखलाक नहीं रखता, तो उसने अखलाक पर एक किताब लिखी और जवाब में ये किताब वो आलिम को भेज दी कि तुमने कहा था ना कि बू अली अखलाक न दारत, लो ये किताब। उसका जवाब है कि मैं इल्म रखता हूं अखलाक का कि नहीं रखता। वो आलिम ने उस किताब पर लिखकर भेजा कि मैंने यूं कहा था कि बू अली अखलाक न दारत, ये नहीं कहा था कि बू अली अखलाक न दानत। एक है किसी चीज का जानना और एक है किसी चीज का अमल में रखना। सरकार की जिंदगी और आपकी दावत की कामयाबी की बड़ी वजह यह है कि जिस चीज की आपने दावत दी है वो दावत को इतना आम किया है कि आपकी जिंदगी में उस दावत को चलता फिरता देखा जा सकता है। आज अगर लोग हमें देखकर मुसलमान नहीं होते तो हमारे अंदर वो अखलाक आलिया और उस इल्म की कमी है जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी और सहाबे किराम को सिखाई। इसलिए सहाबा जहां जाते थे और वो इलाका जो छोड़ देना पड़ता था कि भाई अब यहां हम लोग नहीं हुकूमत कर पाएंगे, इस इलाके को छोड़ना है, तो वहां के लोग रोते थे और कहते थे कि तुम फरिश्ते हो, तुम इंसान हो, तुम बाखलाक हो, तुमने हमें इंसानियत और अखलाक सिखाए, तुम मत जाओ यहां से, तुम्हारे जाने से हमारा शहर बर्बाद हो जाएगा, हमारे पास कोई खूबियां और कोई कमाल नहीं रह जाए। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब वाकया लिखा। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला को कुरान करीम से इश्क था। हर मुसलमान को कुरान करीम से आशिकाना ताल्लुक होना चाहिए, और मैं समझता हूं कि जिसके पास कुरान की तालीम आ जाएगी, दुनिया की तालीम आकर अगर वो हासिल भी कर लेता है तो कुरान करीम की तालीम की बरकत से वो सच्चा मुसलमान रहेगा, और अगर दुनिया की तालीम हासिल करके कुरान की तालीम का इंजेक्शन अगर उसने नहीं लिया तो दुनिया की तालीम उसको तजंदुक की तरफ और दखियानूसियत की तरफ ले जाएगी, बुराइयों और खराबियों की तरफ ले जाएगी। वो एक डॉक्टर होगा लेकिन उसका काम रात दिन जो है गुरबा और मालदारों के जेब चाक करना, उनके सीने चाक करना और पैसे जमा करने का उसका मिजाज बनेगा। अगर वो वकील बनेगा तो झूठे केस लड़कर बिल्डिंगें बनाएगा, और अगर वो सच्चा होगा तो सच्ची वकालत करेगा और सच्चे केस लेकर सच्चाई का नाम बुलंद करेगा। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान करीम से इश्क था। आज हमको ताल्लुक नहीं है कुरान करीम से, वरना ये 5 बच्चों के हिज पर अभी झूम रहा होता ये मजमा, फिर भी आप बैठे रहे। मैंने सुना
मुझे बताया हजरत मौलाना अब्दुल सत्तार साहब ने भी बताया, मुफ्ती सुफियान साहब ने भी बताया कि आज आपके गांव में माशाल्लाह बहुत सी शादी, लेकिन इतनी शादी के बावजूद आप हजरात जो है मेरे ये पांच बच्चों की हिफ्ज की शादी में आए तो मुझे खुशी हुई है। और ये समझ में आता है कि आपको अगर इल्म से और कुरान करीम से मुनासबत हुई है, इतनी मुनासबत काफी नहीं है, अब इसकी आशिकाना पहलू और तदबीर ये है कि आप अपने बच्चों को हाफिज बनाएं, आप अपने बच्चों को बेहतरीन स्कूल के अंदर पढ़ाएं, दुनिया का एजुकेशन भी अच्छे से अच्छा दें और दीन की तालीम भी उम्दा से उम्दा दें, इस बिना पर के आइंदा आने वाला नया जो जनरेशन होगा वो पढ़ा लिखा और एजुकेशनल किस्म का मजमा आपके सामने होगा। अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है तो आप दीन का काम और दावत का काम इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स की वजह से नहीं कर सकेंगे। इसलिए जरूरत है कि इल्म को आम किया जाए, स्कूलों में अपने बच्चों को भेजो, पढ़ाओ, तालीम दो। अभी मैं दलील भी इसकी आपके सामने बयान करता हूं कि मौजूदा तालीम और एजुकेशन कुरान और हदीस की रोशनी में अगर हासिल किया जाए तो ये इंसान के लिए खैर का सबब बनेगा, और कुरान की तालीम के बगैर और अहादीस की तालीम के बगैर अगर इल्म हासिल किया जाता है तो ये इल्म इंसान के लिए वबाल का जरिया बन जाता है, क्योंकि उसकी नीयत और उसका जो इरादा है वो सिर्फ दुनिया रह जाता है। कुरान आपके इंटेंशन को ठीक करता है, आपके इरादे को ठीक करता है, आपकी नीयत को ठीक करता है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने घर का छोटा सा आंगन था उसके अंदर एक मस्जिद बनाया था, और उस मस्जिद के अंदर वो अकेले थे, वहां कौन था उनका साथ देने वाला नमाज पढ़ने में और कुरान करीम पढ़ने में। आप कुरान घर में पढ़े हैं, कुरान तकाजे करता है कि मुझे पढ़ा जाए तो हमें पढ़ने की फुर्सत नहीं है, और वहां पढ़ने पर मारा जाता था और लोग छुप छुप कर कुरान पढ़ रहे। कौन सा घर है मुसलमान का ऐसा जिसके अंदर कुरान करीम ना हो, लेकिन कितने घर हैं कि वो कुरान पढ़ा जाता हो। कौन सी शादी ऐसी है जिसमें जहेज के नाम पर कुरान करीम लड़की को ना दिया जाता हो, लेकिन कितने माँ बाप हैं जो अपने बच्ची को और बच्चे को ये कहते हो कि शादी के बाद भी जैसे शादी से पहले कुरान करीम का पढ़ना सीखा, कुरान करीम की तालीम को और तिलावत को आम किया जाए। तिलावत करना ये इबादत और बहुत बड़ी ताकत करार दिया है। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक छोटा सा मस्जिद बनाया था अपने आंगन में, और तने तनहा कुरान करीम पढ़ते थे और बावास पढ़ते थे, और आने जाने वाला मजमा जो है देखता था, ठिठर कर खड़ा हो जाता था, हैरान और शर्मांदा और दरमांदा होकर सुनता था, और बड़ा असर कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने रखा है वो तासीर लेके जाता था। इससे मुशरिकीन मक्का को यह डर पैदा हुआ कि इसी तरह अगर हमारी बच्चे और बच्चियां और ख्वातीन कुरान सुनती रहेंगी तो उनके दिलों पर असर होगा और ईमान कबूल कर लेंगे। कुरान जब अच्छी तरीके से पढ़ा जाए, हुस्ने सौत के साथ पढ़ा जाए, अच्छी आवाज के साथ पढ़ा जाए, तो ये कुरान करीम जिंदगियों को बदलता है और ईमान का बहुत बड़ा दाई बनता है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु पर पाबंदी लगाई कि ना आप अपनी आंगन में नमाज पढ़ेंगे ना कुरान पढ़ेंगे। उन्होंने कहा ये दो चीजें तो मेरी रिजा है, नमाज मोमिन की रूहानी रिजा है, कुरान मोमिन की रूहानी रिजा है, जब ये रिजाएं नहीं मिलेगी तो मैं तो जिंदा लाश बनकर रह जाऊंगा, मैं क्या रह जाऊंगा फिर, मैं कुरान करीम के बगैर नहीं रह सकता और मैं नमाजों के बगैर भी नहीं रह सकता। आज हमारा रुख नमाज की तरफ से बहुत ही ज्यादा गाफिल है, हालांकि रात और दिन हमको कामयाबी की तलाश है और जस्तजू है कि हम कामयाब हो जाएं, हमको सक्सेस मिल जाए,
रोजाना बड़े बड़े प्रोग्राम यूनिवर्सिटियों में होते हैं कि मुसलमानों की जो बदहाली है और जबू हाली है इसको खत्म करने के लिए क्या किया जाए। इकबाल क्या कहते हैं और हम क्या सोचते हैं। आ तुझको बताऊं मैं तकदीर उमम क्या गे शमशीर सिनाऊ अलताऊ सरुबा बाखिर। इकबाल कहते हैं कि कौमों के उरूज और जवाल की वजह बताओ। कई सालों का तजर्बा एक शेर में बयान कर रहे हैं। शायर का यही कमाल होता है कि जो बात नसर वाला एक घंटे में कहता है वो एक मिनट में कहता है। तो शायर ने ये बात कही कि तकदीर उमम क्या है ये बताएं, जने कौमें बुलंद होती हैं बास कौमें गिर जाती हैं। हदीस ने तो साफ कहा कि कुरान तुमको उठाएगा भी कुरान तुमको पटक भी देगा। इब्ने माजा शरीफ में रिवायत मौजूद है इन्नल्लाह यरफाउ बिहादल किताब अक्वामा व यदाउ बिही आखरीन। अल्लाह ताला कुरान करीम के जरिए से एक कौम को उठाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु को इसी कुरान ने उठाया और उठाकर गवर्नरी के ओहदे पर बिठा दिया, जिनका आलम यह था कि वो सूखी रोटी के भी मोहताज थे, बेहोश होते थे, लेकिन इस इल्म के लिए उन्होंने जब फाका कशियां और सेक्रीफाइस किया। मैं किसी स्कूल में गया था तो वहां एक बोर्ड लगाया था, अंग्रेजी में था बोर्ड, उसमें लिखा था कि देर इज नो शॉर्टकट टू सेक्रीफाइस, कुर्बानी और मुजाहदे का कोई बदल नहीं है। भाई आदमी कभी ऐसा सोचता है कि ये लंबा रास्ता चलने के बजाय मैं शॉर्टकट ये गली में से निकल जाऊं, जल्दी पहुंच जाऊंगा, इतना लंबा रास्ता घूम के नहीं जाना पड़ेगा। इल्म हासिल करने के लिए मुजाहदा और सेक्रीफाइस के अलावा और मेहनतों और जद्दोजहद के अलावा आपने तामीरें खाली की हैं, लेकिन तालीम कब आपके बच्चों को दोगे और कब पढ़ाओगे। 15 साल की उम्र में 500 रुपए कमा रहा है, 600 रुपए कमा रहा है, तामीर के काम में, कंस्ट्रक्शन के काम में उसे मजदूर बनाया, तो आप इसको इल्म देते, आप इसको पढ़ाते, ये कहां से कहां पहुंचता, इल्म इसको कितने ऊंचे मर्तबे तक ले जाता। आप सिर्फ पैसा मत देखो बल्कि ये देखो कि हमारी नस्ल जो आइंदा जनरेशन आ रहा है वो काम का बन जाए, और बगैर इल्म के वो काम का नहीं बन सकता। इल्म ऐसी इकाई है कि जिसका दूसरी कोई ऑप्शन नहीं है, ये ऐसी चीज है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला वो भूखे रहे हैं, फाके किए हैं। हमने कभी कुरान करीम पढ़ने के लिए कोई फाका किया है, कोई इल्म सीखने के लिए हमने कोई रोटी छोड़ी है, एक टाइम अपना मकान छोड़ा है, हम कुछ भी छोड़ना नहीं चाहते और चाहते हैं कि सब कामयाबियां हमें हासिल हो जाएं, जबकि कामयाबियां बगैर कुर्बानियों के नहीं मिलती। इकबाल कहते हैं आ तुझको बताऊं मैं तकदीर उमम क्या गए शमशीर सिनाऊ अलताऊ सरुबा बाखिर। शमशीर सिनान का मतलब सेक्रीफाइस, कुर्बानी, ये चाहिए। और जिस कौम में नाचना गाना, मोबाइल की कसरत, टिकटॉक, फेसबुक, सोशल मीडिया, इसकी बहुतात ने मां बाप को और औलाद सब को तहस नहस, मैं कहता हूं कि एक फैमिली लाइफ को कॉलेप्स करना हो तो लोगों के हाथ में मोबाइल दे दिया जाए। जब मांगा था जब तो सोए थे। और आलम यह है कि एक आदमी ने बहुत अच्छी बात कही, वो बात यह कही कि जब इल्म आएगा तो अक्सर ये कहा जाता है कि भाई मदरसे दहशतगर्दी के अड्डे हैं, यहां दहशतगर्दी सिखाते हैं। तो वो प्रोफेसर यूं कह रहा था
कि एक मदरसा अगर अखलाक सिखाने वाला, कुरान सिखाने वाला, दीन सिखाने वाला, एजुकेशन देने वाला, अखलाक वाला अगर एक मदरसा खुलता है, 100 जेल बंद हो जाएगी। किसी कौम को तबाह करना हो तो अमेरिका में लिखा हुआ है कि यूनिवर्सिटी के बोर्ड पर कि किसी कौम को तबाह करना हो तो एटम बम की जरूरत नहीं है, मिसाइल की जरूरत नहीं है, रॉकेट लॉन्चर्स की जरूरत नहीं है, खाली उनमें जहालत पैदा करने की जरूरत है। इल्म छीन लो, बर्बाद हो जाए। कौमों की बर्बादियों का राज ऐश और इशरत और अय्याशी में है। नहीं तेरा नशे मन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। तो ऐश आराम, अय्याश की और लग्जरियस लाइफ। हजरत मुसब इब्ने उमैर को हुजूर ने चूमा और जब दफनाया तो यूं कहा कि अल्लाह मैं इससे राजी हूं, तू भी राजी हो जा। दुआ मिल गई मुसब इब्ने उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु को, और दुआ भी मिली सादे के मजदूर और आका इनामदार और जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो क्या किया था, अपनी जवानी को दीन के नाम पर लुटा दिया था, सैक्रिफाइस किया था। मक्के का बेहतरीन स्टाइलिश जवान जो था उसने अपनी स्टाइल को बर्बाद करके दीन के ऊपर छिड़क दिया था। तो अल्लाह ताला ने कामयाबियों की मंजिलें अता फरमाई। सरकार के हाथ से दफा होना नसीब हुआ, दुआएं नसीब हुई और शहादत का जाम हाथ आया जो तमन्नाएं मोमिन हो सकती है, जो कुर्बानियों की एक अजीम तारीख बनाएगी। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला उन्होंने रफ्ते सफर बन गया। रफ्ते सफर बांधने के बाद जंगल में निकल गए, हिजरत कर रहे हैं मक्का मुकर्रमा जहां बैतुल्ला शरीफ मौजूद है, जहां हजर असवद मौजूद है, जहां सफा मरवा मौजूद है। कौन छोड़ना चाहेगा ऐसे प्यारे मकाम को? अरे जो हाजी जाता है वो भी छोड़ना नहीं चाहता, उसकी भी आंखों में आंसू आते हैं। वो जबरदस्ती मक्के से बाहर निकलता है, मदीने से बाहर निकलता है, क्योंकि उसके दिल के अंदर इश्क रसूल और अल्लाह की मोहब्बत मौजूद होती है। तो अब जा रहे हैं, रास्ते में एक शख्स जो मक्के का सरदार था वो मिला। उसका नाम था इब्नुद्दगेना, ये मक्के का सरदार था। इब्नुद्दगेना ने कहा कहां जा रहे हैं आप? तो कहा कि तुम्हारी कौम मुझे कुरान नहीं पढ़ने देती, नमाज नहीं पढ़ने देती, इबादत नहीं करने देती, और जहां इबादत नहीं की जा सकती हो, जहां अल्लाह ने पैदा किया और अल्लाह ही के सामने सजदा करने से रोक दिया जा रहा हो, वहां रहकर मैं क्या करूंगा, इसलिए मैं मक्का छोड़ रहा हूं। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरबियत फरमाई थी, तो उनमें क्या औसाफ पैदा किए थे ये मुशरिक की जबान से सुनो। यह औसाफ का नाम इल्म है, यह अखलाक का नाम इल्म है, यह तमाम खूबियों का नाम सिद्दीक है। फरमाया आप चले जाते हैं तो आपकी एक खूबी तो यह है कि इन्नका लतसिलुर रहीम, सिला रहमी करने वाले, रिश्ते जोड़ने वाले। आज रिश्तेदारियों में लड़ाइयां ही लड़ाइयां हैं, लड़ाइयां ही लड़ाइयां हैं, भाई भाई के अंदर नहीं बनती, बाप बेटे में नहीं बनती, मां बेटी में नहीं बनती, बहन बहन में नहीं बनती, भाई भाई में नहीं बनती। पार्टनरशिप जैसी चीज और शिरकत जैसी चीज वो बाप बेटे के दरमियान लड़ाई का सबब बनती है। माल ऐसी चीज है खतरनाक कि सब रिश्तों को बर्बाद करके रख देती है। तो इन नकल तसिलुर रहीम, आप सिला रहमी करते हैं, वो अंत तक सिबुल मादूम, और जो बिचारे नादार हैं उनको कमा कमा कर कहीं से भी लाकर आप पैसा देते हैं। ये काम है असल में, जब इल्म आएगा
तो हम लोगों के मददगार बनेंगे, लोगों के लिए खैर का जरिया बनेंगे। हदीसे पाक में फरमाया, खैरुन नास मन यनफाउन नास, लोगों में बेहतर इंसान वो है जो लोगों के फायदे की बात सोच रहा हो और अल्लाह की रजा के लिए काम कर रहा हो, अल्लाह को राजी करने के लिए काम कर रहा हो। और जब तक आदमी के पास इल्म नहीं आता वहां तक वो रजाए खुदाबंदी को मालूम नहीं कर सकता। और इल्म उसी को कहते हैं जिससे रजाए खुदाबंदी हासिल हो जाए। इसलिए वो सीधा सा शेर कहा किसी ने कि पिघलना इल्म की खातिर मिसाले शमा जेबा है, पिघलना इल्म की खातिर मिसाले शमा जेबा है, बगैर इसके नहीं पहचान सकते हम खुदा क्या है। तो अल्लाह की पहचान और मारिफत जिस चीज के जरिए से हासिल होती है उसका नाम इल्म रखा है। इसलिए क्या फरमाया, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खाली इल्म पर छोड़ नहीं दिया, इल्म का एक सिरा लाकर जोड़ा गया है अल्लाह ताला के साथ। इसलिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास इल्मुल अस्मा, चीजों का और अशिया का जो है वो इल्म आया। वो इल्म किसने दिया, तो इल्म की निस्बत अल्लाह ने अपनी तरफ फरमाई, फरमाया वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा तुम्मारदहुम अलल मलाइका। तो देखिए यहां इल्म की निस्बत अल्लाह ने अपनी तरफ फरमाई, ये इतनी वकी निस्बत है कि उसको अल्लाह की तरफ किया गया है। और याद रखो कि किसी को इल्म हासिल हो जाए तो उसको बड़ाई का कोई हक नहीं। हजरत मूसा अलैह सलाम और हजरत खजीर दोनों हजरत सफर पर निकले, कश्ती में पहुंचे, कश्ती के नुक्कर पर चिड़िया बैठी। दिखलाना ये दोनों हजरत को मकसूद था, इसलिए वो चिड़िया ने चोंच में समंदर से जो पानी उठाया वो दिखाया गया। हजरत खजीर ने कहा कि देखा मूसा, का जी देखा, का क्या समझे, छोटी बात से बड़े नताइज निकलना ही बड़े काम, बड़े लोगों का काम है। जिसके पास इल्म होता है वो नताइज बड़े निकलता है। हजरत खजीर ने कहा कि दुनिया में जितने लोगों को, चाहे वो अंबिया किराम हो, चाहे वो दुनिया के बड़े बड़े फलसफी हो, ये सबको जो उलूम दिए गए हैं वो उलूम की मिसाल ऐसी है जैसे चिड़िया की चोंच का पानी और अल्लाह का इल्म ऐसा है जैसे समंदर का पानी। तो जाहिर बात है कि हक ताला शानहू के पास उलूम के खजाने हैं, कमी कोई भी नहीं है। लेकिन आपको फर्क करना पड़ेगा कि व्हाट इज द एजुकेशन एंड व्हाट इज द इंफॉर्मेशन। किसी और मौके पर इंशाल्लाह मैं इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा कि इंफॉर्मेशन किसको कहते हैं और एजुकेशन किसको कहते हैं, इल्म किसको कहते हैं और मालूमात किसको कहते हैं। दोनों के दरमियान देयर इज फार मोर डिफरेंस बिटवीन एजुकेशन एंड इंफॉर्मेशन। तो आज ये कर रहा था कि एक तो खूबी ये बयान की कि अंत तक से उल मादूम, फिर यूं कहा कि आप मुसाफिरों को खाना खिलाते हैं। देखो इल्म आया तो मुसाफिर की कदर करने वाला बना और उसकी मददगारी करने वाला बना। और फिर यूं कहा तुईन अला नवाइबिल हक, जब इंसान के इल्म की दुनिया की आंख खुलती है तो उसे हक और बातिल नजर आता है, फिर वो हक के साथ चलता है, बातिल का साथ नहीं दे सकता, वो जालिम का साथ नहीं देगा, वो मजलूम का साथ देगा। ये सब खूबियां हैं किसमें, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु में। और याद रखिए कि इल्म की बारगाह के दो पैकर हैं और अमल की बारगाह के दो पैकर हैं। दो इल्म की बारगाह के पैकर में पहला नबी है और दूसरा जो है सिद्दीक है, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमाया वमन युति अल्लाह वर रसूल فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ। नबी नबूवत का दावा करेगा तो उसको तस्दीक करने वाला कोई चाहिए। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तस्दीक की, सिद्दीकियत के ताजदार बने। लेकिन सिद्दीक अकबर पर
مقام صدیقیت ختم نہیں ہوتا کیونکہ جمع کا صیغہ لایا گیا ہے. اس سے پتا چلا کہ اور بھی صدیقین آتے رہیں گے, لیکن صدیقین کے تعداد کون ہوں گے؟ تو فرمایا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. اور عمل کی بارگاہ کے دو بہتر محسوس بیان فرمائے. ایک شہدا جو اپنے خون کے ذریعے سے دھرتی کو لالہ زار بنا دیتے ہیں, جیسے وہ بچے نے ابھی تقریر کے اندر کہا کہ ہمارے 50,000 علماء نے سولی کو اپنے خون سے رنگین کیا ہے اور اس دھرتی کو لالہ زار بنایا ہے, اور ان کو چمڑوں میں سی کر ان کے اوپر گولیاں چلائی گئی ہے, ان کو توپ کے دہانے کے اوپر باندھا گیا ہے اور توپیں داغی گئی ہے, پرخ سے اڑ گئے ہیں, خون کے فوارے چھوٹے ہیں, تب جا کر کے عمل کرنے والے جو آج ہم لوگ مسجدوں میں نماز پڑھ رہے ہیں, یہ ان علماء اور بزرگوں کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. تو آپ واپس مت جائیے, ابو بکر آپ کے اندر یہ تمام خوبیاں ہیں, اور ہمارے شہر میں ایسے خوبی کے لوگ نہ رہے تو باقی انسان نما حیوان رہیں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس لیے آپ واپس چلیں. بات تھوڑی دور چلی گئی. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ, جن کا نام جندب ابن جنادہ ہے, انہوں نے اپنے بھائی انیس کو بھیجا کہ سنا ہے کہ مکے میں کوئی دعویٰ کرنے والا نبوت کا جو ایک اللہ کی طرف بلاتا ہے وہ ہے, جا کر تحقیق کرو, اور تحقیق کرنے کے بعد اگر حقیقت میں وہ ہے ایسا شخص تو میں ہجرت کروں گا, جاؤں گا. حالانکہ لٹیرے خاندان سے ابو ذر غفاری کا تعلق ہے, لیکن جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آئی تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عالم کیا ہوا, وہ بھی حدیث میں بیان کر رہے ہیں. لوٹتے تھے ابو ذر غفاری ایمان لانے سے پہلے, اگرچہ انہوں نے شرک نہیں کیا, بت پرستی نہیں کی, لیکن لوٹے رہے تھے اور ڈاکو خاندان سے تعلق رکھتے تھے, اور لوٹ بھی کہہ کر کرتے تھے کہ آج تیرے گھر میں آ کر لوٹنے والا ہوں, اور لوگ سہم جاتے تھے اور کچھ نہیں کر سکتے تھے, وہ گھر جا کے حملہ کرتے تھے, جو چاہتے تھے لوٹ کر لے جاتے تھے. لیکن ان کے بھائی انیس آئے, حضور کے پیچھے پیچھے پھرے, قرآن کریم کو سنا, قرآن کو انسان نے سنا نہیں مانا تو اللہ تعالی نے جنات کو سنوایا, اور سننے کے بعد جنات نے, جو نصیبین کے جنات تھے, انہوں نے وادی نخلا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن کریم کو سنا, اور سننے کے بعد ایمان لائے, اور ایمان لانے کے بعد فوری طور پر ان کو سمجھ میں آیا کہ یہ نعمت اپنے پاس رکھ دینے کی نہیں ہے بلکہ لوگوں کو تقسیم کرنے کی ہے. علم تقسیم کرنے سے بڑھتا ہے, علم کی حفاظت ہم کو نہیں کرنی پڑتی, علم ہماری حفاظت کرتا ہے. دولت ایسی چیز ہے کہ اس کی حفاظت ہم کو کرنی پڑتی. ایک پروفیسر کے ساتھ ہم لوگ بات چیت کر رہے تھے, تقریر کی انہوں نے, اس کے درمیان انہوں نے ایک بہت اچھا واقعہ سنایا. واقعہ یہ سنایا کہ ایک مرتبہ میں کسی لیکچر کے دینے کے لیے کسی شہر یا گاؤں میں جا رہا تھا, تو بس میں, بس آئی, بس آنے کے بعد بھیڑ ہوتی ہے, سب کو چڑھنا ہوتا ہے, کیا پڑھا لکھا, کیا جاہل, کیا طالب علم, کیا مالدار, کیا غریب, سب کی اندر پہلے چڑھنا چاہتے ہیں. پیچھے ایک بڑھیا کھڑی ہے, جوان لڑکیاں ان کو, وہ لڑکیاں جو اسکول جا رہی ہیں یا اسکول سے پڑھ کر آ رہی ہیں, وہ دھکے دے رہی ہیں اور بڑھیا کو چڑھنے نہیں دیتی. وہ بالکل ان پڑھ ہے بڑھیا, لیکن اس نے موازنہ کیسا کیا, اس نے تجزیہ کیسا کیا. وہ پروفیسر بتا رہا تھا کہ تجزیہ اس نے جب دیکھا کہ دھکے دے رہے ہیں ایک دوسرے کو اور ضعیف تک کا خیال نہیں رکھ رہے ہیں اور بڑھیا کا بھی جو ہے خیال نہیں رکھ رہے ہیں, تو اس نے یوں کہا کہ نگرانی اندر آؤ ہی کو ہے. اس سے معلوم ہوا کہ بھائی جہاں اسکول ہوگا, جہاں کالج ہوگا, وہاں اخلاق سکھائے جائیں گے, وہاں تعلیم جو ہے دی جائے گی, انسانوں کو انسان بنانے والا علم جو ہے وہ سکھایا جائے گا وہاں. تو عرض کر رہا تھا کہ بعد میں حضرت ابو ذر غفاری آئے,
حضرت انیس نے رپورٹ دیا کہ نبی برحق ہیں جو تشریف لائے. ان کا کلام نہ نظم ہے نہ نثر ہے. انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد فآمنا بی. تو میں نے تو ایسا قرآن سنا ہے جسے نظم بھی نہیں کہہ سکتے ہیں, جسے نثر بھی نہیں کہہ سکتے ہیں, اس طرح کا قرآن میں نے سنا ہے. اور وہ فرشتہ صفت انسان کو میں نے دیکھا ہے جس کی زبان پر سچائیاں اور جس کی زبان پر امانتیں اور جس کی زبان پر صداقتیں مچلتی رقص کرتی. تو ابو ذر غفاری نے اپنا رخت سفر باندھا, مشکیزہ لیا, تھوڑا سا پانی اس میں لیا, تھوڑی سی کھجوریں لے لی, مکے آئے, حضور کے پیچھے پیچھے رہے. اور جب قرآن کریم سن لیا تو سننے کے بعد انہوں نے ایمان قبول کر لیا, کیونکہ حق بات ایک مرتبہ آدمی سن لیتا ہے اور دل کی گہرائیوں میں اترتی ہے تو یہ دل سے واپس نکلتی نہیں ہے, دل میں اپنا سکہ اور لوہا جمع کر بیٹھ جاتی ہے. اس بنا پر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایمان قبول کیا. لیکن یہ وہ دور تھا جب اپنے ایمان کو چھپایا جاتا. آج ہمارے ایمان کو برملا ظاہر کرنے کا وقت ہے تو ہم چھپا رہے ہیں. ہم اپنے بچوں کو علم نہیں پڑھانا چاہتے. کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے بعد آپ کا بچہ نماز پڑھنے والا اور مسجد کو آباد کرنے والا بنے؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ اس ہندوستان میں اور اس دیش میں بسنے والا ہمارا یہ جنریشن جو آئندہ آئے گا ہم کو یوں نہ کوسے کہ ہمیں کچھ پڑھایا نہیں گیا؟ ایک بہت بڑا پڑھا لکھا انسان تھا, اس کا ایک ہی بچہ تھا, اس نے اس کو بھیج دیا فورن, وہ چلا گیا اور وہاں جا کر اس نے علم حاصل کیا, نالج حاصل کیا, بہت سی ڈگریاں جو ہے اس نے حاصل کری. وہ ڈگریاں حاصل کر کے وہ یہاں آ گیا, جاب کرنے لگا, اس کو اچھی ڈیوٹی, اچھی نوکری, اچھی ڈگری کے بعد مل گئی. ایک دن اس کے باپ کا انتقال ہوئے, دنیا سے ہر ایک کو جانا ہے, تو چلا گیا باپ. اب یہ آیا اور آنے کے بعد پوچھ رہا ہے کہ اب تم فنکشن کیا کریں گے؟ تو لوگوں نے بتایا کہ فنکشن میں تو یہ ہے کہ فیونرل, یعنی تیرے باپ کا جنازہ اٹھایا جائے گا, ابھی اس کی غسل دینے کے بعد تقسیم کی جائے گی, اس کے بعد تدفین کی جائے گی, بیچ میں ایک صلات جنازہ, اس کو آخری سیلیوٹ پیش کیا جائے گا. جو دنیا سے گیا آخری سلامی دینی ہے وہ باقی رہ گیا ہے. جب لوگ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو وہ کونے میں کھڑا ہوتا, ماننا پڑے گا نماز کو. چائنا میں کورونا کے آنے کے بعد لوگ جو نمازوں سے کھینچ کھینچ کر مسلح چھین لیا کرتے تھے اور قرآن پھاڑ دیا کرتے, آج وہ قرآن دے رہے ہیں, آج وہ قرآن پڑھنا چاہتے ہیں, آج وہ نمازوں میں لوگ ادھر کا رخ کر کے کھڑے ہیں تو یہ ادھر کا رخ, بیچاروں کو یہ بھی نہیں معلوم کہ کدھر کا رخ کر کے کھڑے ہونا ہے. یہ وہی ملک ہے جہاں اسلام کا نام لینا ایک ظلم مانا جاتا تھا اور رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں. وہ اس طرح کے لوگ تھے لیکن آج وہ نمازوں پر آ گئے. روس میں جب زلزلہ آیا اور اس کے بعد بہت بڑی قحط سالی کی نوبت آئی تو روس والوں نے کہا کہ جاؤ عبادت کرو. جو مسجدیں بند تھی ان کو کھولا گیا اور جو اللہ کے نہ ماننے والے تھے وہ بھی ماننے پر مجبور ہو گئے. حالات آتے ہیں تو نہ ماننے والا بھی ماننے پہ مجبور ہو جاتا. تو چھپانے کا زمانہ تھا لیکن حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت مانگی کہ میں تو بیت اللہ میں اس حقانیت اور صداقت کا اور لا الہ الا اللہ کے پرچم کو بلند کرنے کا اعلان کرتا ہوں. حضور نے کہا مار کھانے کی ہمت ہے کیا؟ زخمی ہونے کی ہمت ہے؟ کہا حضور میں یہی ٹٹولنا چاہتا ہوں کہ مار کھا کے اندر کا ایمان ختم ہو جاتا ہے کہ بچتا ہے. گئے بیت اللہ میں, اعلان کیا, لوگوں نے لیٹا دیا, بہت بری طرح سے مارا, پورا جسم متورم ہو گیا, بے ہوش ہو گئے, مدہوش ہو گئے. اور بے ہوش ہونے کے بعد کئی کسی نے سمجھایا کہ بھائی اس کے قبیلے کے پاس سے ہمارا گزر ہوتا ہے, ایسا مت کرو اور اسے جینے تو اللہ کے واسطے. چھوڑ دیا گیا. شام کو ہوش آیا. جب شام کو ہوش آیا تو ابو ذر غفاری کہتے ہیں زمزم کے کنویں کے پاس گیا,
मैंने अपने जख्मों को धोया, मैंने अपने दिल को टटोला, मार खाने के बाद ईमान के लिए, अल्लाह के लिए, इल्मे दीन के लिए जो तूने मारे खाई अबू जर, ये बता कि अब तेरे अंदर कोई तब्दीली आई, तेरा ईमान चला गया, तूने मार खाने के बाद ईमान को छोड़ दिया, या ईमान का एक सिरा और जड़ें तेरे दिल के अंदर मजबूत हो रही हैं? तो दिल से जवाब आया कि नहीं, तेरा ईमान मजबूत हुआ है। दूसरे दिन और मार खाकर अपने ईमान को पक्का किया। फरमाते 30 दिनों तक जमजम के अलावा मुझे पीने को और खाने को कुछ नहीं मिला, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कुव्वत ईमानिया ने मुझे पक्का मुसलमान बना। तो बात असल में ये थी दोस्तों कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही आई तो यूं नहीं कहा कि बदकारियां बंद करो, फलां बंद करो, बल्कि यूं कहा कि पढ़ो, तालीम हासिल करो, इल्म हासिल करो, इंसान बनो, अखलाके आलिया इख्तियार करो। सरकार को अखलाक का पैकर बनाया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने माजा के अंदर बड़ी लंबी रिवायत जिसके नतीजे में ये फरमाया, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया है, मुझे तालीम देने वाला बनाकर भेजा गया है, मुझे प्रीचर बनाकर भेजा गया है, मुझे टीचर बनाकर भेजा गया है, मैं पूरी दुनिया को पढ़ाने के लिए आया हूं। तो मुसलमान तो पूरी दुनिया को पढ़ाने वाला एजुकेशन में आगे। और एक बात याद रख लीजिए, जब आपके पास एजुकेशन होगा, जब आपके पास इल्म दीन होगा और उसकी रोशनी में दुनिया के अंदर आप डिग्रियां हासिल करेंगे, आपके बढ़ते हुए कदम को दुश्मन की ताकत कभी भी नहीं रोक सकेगी। आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। डॉक्टर अबुल कलाम को रोका गया, लेकिन वो मिसाइल मैन ऑफ इंडिया बनकर रहे। अबुल कलाम आजाद को बहुत रोका गया, लेकिन हिंदुस्तान का पहला वजीर तालीम बनकर रहे। और रफी अहमद किदवाई को बहुत रोका गया, लेकिन हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में उन्होंने बड़ा किरदार अदा किया। जैसे कि अभी कहा कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने इस मुल्क की आजादी के अंदर अपना इल्म झोंक दिया, और उसी इल्म की बरकत से अल्लाह ताला ने उनको सरबलंदियां और कामयाबियां अदा फरमाई। आज 5 बच्चों ने अल्हम्दुलिल्लाह अपने सीने को कुरान करीम के जरिए से मुजयन किया, मुरस्सा किया, पाकीजा बनाया। अब ये दुनिया में रहने के लायक बन गए। अब इस हीरे को संभालना है। ये माँ बाप जिनके सरों पर कल कयामत के दिन ताज रखा जाने वाला है, इन हाफिजों का ख्याल रखें, इनके दौर का ख्याल रखें। आपके इलाके में बेहतरीन मदरसा हजरत मौलाना अब्दुल सत्तार साहब चला रहे हैं। मैंने पूछा 650 बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह जेर तालीम है, अल्लाह ताला मुबारक फरमाए और आफियत के साथ इस मदरसे को तरक्की अता फरमाए। और जितने उलमा मेहनत कर रहे हैं, मैं चाहता हूं कि वेजलपुर का एक एक बच्चा इल्म वाला हो, उसके पास डिग्रियां हो, वह हाफिज कुरान भी हो, वह आलिम भी हो। आप दुनिया में भी आगे हो, आप दीन में भी आगे हो, ऐसी मेरी आपके लिए दुआ है। और ऐसी तमन्नाओं के साथ एक बार आप सबको मुबारकबाद देते हुए मैं अपनी बात को खत्म करने की इजाजत चाहता हूँ। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।